तो हेलो दोस्तों, हम लोग फिर से आ चुके हैं एक नया वीडियो लेके दोस्तों। तो आज का वीडियो में आप लोग देख ही सकते हैं, ये है इंटेक्स का गेमिंग कीबोर्ड दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इसका अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। पहले आप लोग देख लीजिए एक बार। मैनुअल्स ऑप्शंस कुछ दिया हुआ है, टेक्निकल फीचर्स जो है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इसको अब हम लोग खोलेंगे। तो यहाँ से दोस्तों खोलने का जगह है, तो ये खोल लेते हैं हम लोग दोस्तों पहले। तो ये रहा दोस्तों कीबोर्ड, आप लोग देख ही सकते हैं। USB कीबोर्ड है, माउस भी दिया है, कॉम्बो है साथ में गेमिंग। तो चलिए दोस्तों, इसको निकालते हैं, माउस और कीबोर्ड को एक साथ। डब्बे को साइड रख देते हैं। अब इसको नीचे रखते हैं खोल के प्लास्टिक। तो ये भी दोस्तों बेसिकली मैकेनिकल की जैसा ही लग रहा है देखने में, और इसमें भी RGB लाइट है दोस्तों, आप लोग देख ही सकते हैं। बेसिकली ये एक गेमिंग कीबोर्ड है। और ये रहा दोस्तों माउस। ये दोनों ही USB है दोस्तों। देख लीजिए एक बार कीबोर्ड। ये रहा दोस्तों कीबोर्ड का फ्रंट लुक, और ये रहा दोस्तों एक बार। तो ये वाला देख लीजिए दोस्तों, नीचे से भी मैकेनिकल की है दोस्तों। नीचे से लाइट जलेगा तो बहुत ही तगड़ा लगेगा। ये दोस्तों बैक व्यू देख लीजिए, क्लिप दिया हुआ है थोड़ा ऊंचा करने के लिए। बैक डिजाइन भी बहुत ही तगड़ा दिया हुआ है दोस्तों। और ये देख लीजिए माउस। माउस का डिजाइन भी बहुत ही यूनिक है दोस्तों। ये USB माउस है, आप लोग देख ही सकते हैं। और ये रहा बैक। यहाँ पे बटन दिया हुआ है दोस्तों। माउस बहुत ही स्मूथ है दोस्तों। अब इसको लैपटॉप से कनेक्ट करके देखेंगे दोस्तों कैसा चल रहा है, RGB लाइट कैसे चल रहा है। तो दोस्तों आप लोग देख ही सकते हैं, इसका RGB बहुत ही तगड़ा लग रहा है माउस में। पहले देख लीजिए, ये रहा दोस्तों कीबोर्ड। नाइट में तो बहुत ही मज़ा आएगा दोस्तों इसको देखने में, और इसका खेलने का एक्सपीरियंस भी बहुत ही तगड़ा है दोस्तों। आप लोग आराम से खरीद सकते हैं, बजट के अंदर है। और ये गेमिंग की PC के साथ बहुत ही तगड़ा लगेगा। खेलने का एक्सपीरियंस भी बहुत ही अच्छा देगा दोस्तों। मैकेनिकल की है इसमें। और ये रहा दोस्तों माउस, आप लोग देख ही सकते हैं, इसमें भी कलर चेंज हो रहा है। तो आप लोग बाकी ऊपर से देख लीजिए दोस्तों कैसा है ये कीबोर्ड। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। और ये प्रोडक्ट हम लोग का वेबसाइट में अवेलेबल है। अगर आपको ये प्रोडक्ट परचेस करना है तो हम लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, आप लोग जाइए परचेस कीजिए। कैसा है आप लोग रिव्यू दीजिए। और थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। और आगे भी और वीडियो आएगा दोस्तों, आप लोग देखते रहिए, हम लोग के साथ जुड़े रहिए।